तो संघ जी कहता है योगी जी ठीक है ये दो कदम आगे जाके कहते हैं कि योगी जी ठीक नहीं है साहब उत्तर प्रदेश में योगी जी से बड़ा मुख्यमंत्री अभी तक हुआ नहीं कल्याण सिंह की धरती योगी ने और उत्तर प्रदेश यदि विकास करेगा तो योगी जी के कहना करेगा संगठन में जिस हिसाब से उनके खास लोग पलटा मार रहे हैं जिस हिसाब से लगातार केंद्र सरकार अपने बिल वापस ले रही है और कई जगह यूटर ले चुकी है क्या सरकार में पॉलिसी पैर है क्या किसी कोऑर्डिनेटर की कमी है कई चीजें हैं जिसका जवाब सरकार को देना सरकार और गठबंधन में खासकर भाजपा थी। और उनके गठबंधन पार्टियों यदि ठीक से कोऑर्डिनेशन नहीं समाधीनता बनी थी तो फिर सुबह ट्वीट तो में कहा था कि आप चौहत्तर के हो गए हो जाएंगे पचहत्तरवा चालू हो जाएगा आपको मार्गदर्शन मंडल में चाहिए और यदि आप नहीं चाहते तो भी आप जाएंगे ट्वीट तो में कहा गया बार बार ये बात चर्चा में आ रही है कि नरेंद्र मोदी जी और कितने दिन हम कहीं जाते हैं तो लोग पूछते हैं कि क्या ये सरकार टिक जाएगी सरकार बदल जाएगी क्या सरकार यही रहेगी प्रधानमंत्री बदल जाएंगे ये बार बार हर जगह समाज के हर तकबे में ये सवाल क्यों उठते हैं या जब हम कहीं जाते हैं बाहर जाते हैं भ्रमण पे जाते हैं तो लोग लगातार ये सवाल क्यों पूछते हैं क्योंकि पहली बार नरेंद्र मोदी जी बहुत ही कमजोर स्थिति में दिखाई देते हैं मोदी जी जिनका एक रिकॉर्ड है कि जिन्होंने हमेशा अपने बलबूते पे सत्ता हासिल की जब वो मुख्यमंत्री बनाए गए थे गुजरात में तब एब्सुलट मेजोरिटी थी उसके बाद वो लगातार मेजोरिटी वाली सरकार में रहे दिल्ली में पहली बार आए 2014 में तो पहली बार भारतीय जनता पार्टी को 280 पार मिले दो का मार्ग पार करके अपने बलबूते पे लेकिन फिर भी एनडीए के कुंबे को साथ में रखने दो हजार पांच साल तक सरकार चलाई दो में जब तीन पार आ गए तब एनडीए के गठबंधन के जितने भी दल थे वो भी दयनीय स्थिति में थे भाई दो देगा तो लेंगे नहीं दिया तो भी ठीक है क्योंकि फिर तब तक मोदी जी का एक अहम और अहंकार एक उच्चतम स्तर पर पहुंच गया था माई वे और हाईवे और वो सारी बातें 2024 आते आते 2024 के चुनाव के प्रचार में लोगों को दिखाई दे रही थी मोदी की गारंटी मोदी की सरकार बटन दबाओगे कमल पे तो मोदी को वोट मिलेगा उम्मीदवार मत देखो मुझे देखो मैं अजन्मा हूं नॉन बायोलॉजिकल हूं मैं अविनाशी हूं ये तमाम बातों पे वो बोलने लगे लेकिन जब ये अपने आप को उन्होंने अजन्मा और अविनाशी कहना शुरू कर दिया तब तक चीजें डीरेल हो रही थी और ये उनको भी पता था संघ के शरण में गए संघ ने तवज्जो नहीं दी क्योंकि पिछले दस साल में आपने कभी संघ की सुनी ही नहीं तो क्राइसिस में संघ क्या मदद करेगा गुस्से में आपने कहलवा दिया कि संघ को हमको जरूरत ही नहीं है संघ पहले भी बैकफुट पे था और बैकफुट पे चला गया और आप टेक्निकली एक सौ अस्सी पे आ गए ये बात है मशीन का खेल वेल होके जहां वोट जितने गिरे उससे ज्यादा गिनाए गए दो सौ चालीस पे हम 240 मान भी ले तो भी उसके बाद गठबंधन की सरकार भी लग रहा था लोगों को या लोग कह रहे थे कि नीतीश बाबू और चंद्राबाबू बिल्कुल कस के लेंगे लेकिन इन लोगों ने पूरी ढील दी विश्वास का मत हो गया स्पीकर का चुनाव हो गया मंत्रिमंडल का गठन हो गया मंत्रालय का आवंटन हो गया ये दोनों चुप अपने शांति से लेकिन जब तक बजट आते आते चंद्रा बाबू नायडू ने अंगड़ाई ली और बता दिया कि मोदी जी आप मेरे भरोसे मुझे ये चाहिए करवा दीजिएगा मोदी जी को करना पड़ा वक बोर्ड का बिल आया मोदी जी को यू ट्रन लेना पड़ा बिल पी ए जेपीसी को भेजना पड़ा क्योंकि जनता दल यूनाइटेड और टी डी पी दोनों से मैसेज गए उसके बाद क्रीम लेयर की बात आई सर्वोच्च न्यायालय ने क्रीम लेयर को रिजर्वेशन के लिए मना किया उसको लेके एनडीए गठबंधन के लोग ही अपने सरकार के खिलाफ आंखें खो, खोल के बोलने लगे मोदी जी के लिए यह सहस्थिति नहीं थी उसके बाद फिर ब्रॉडकास्टिंग बिल आया वो मोदी जी को होल्ड करना पड़ा लेटर एंट्री में तो उनको कैंसिल करना पड़ा क्योंकि तब सभी विरोधी दलों के साथ उनके अपने भी बोलने लगे ये जो एनडीए गठबंधन में आवाजें उठने लगी है ये मोदी जी की सबसे कमजोर स्थिति को बयां करती है मोदी जी सुनने के आदि नहीं सुनाने के हैं वो अपने मन की बात कहते हैं दूसरे के मन की नहीं सुनते लेकिन अब सुननी पड़ रही है ये उनके लिए असहनीय स्थिति है लेकिन जो लोग साथ में हैं वो भी इस कमजोर मोदी को कब तक ढुलेंगे संघ मोदी को बुला दे रहा है पार्टी के अध्यक्ष पद तक की नियुक्ति उन्हें कर पा रहे हैं इतने मजबूर हो गए हैं अमित शाह के हाथ में पूरा संगठन और सत्ता चली गई है और मोदी एक असहाय बुजुर्ग के तरह घर पर बैठे हैं लेकिन मोदी जी को साथ देने वाले वो मोदी जी की तरफ देख रहे हैं चार राज्यों के चुनाव महाराष्ट्र हरियाणा झारखंड जम्मू कश्मीर उनमें दो में से हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनाव की घोषणा हो चुकी है लेकिन वहां संघ मीटिंग ले रहा है वहां संगठन पर दे रही है कहीं पे भी मोदी जी का नाम बिकता हुआ नजर नहीं आ रहा है क्या मोदी ब्रांड समाप्त की ओर है क्या मोदी जी डर रहे हैं कि यदि उनका नाम यूज किया गया और फिर फेल हो गए तो ये जो आखिरी डेंट लगेगा मोदी जी के ब्रांड पे वो मोदी जी सहने नहीं कर पाएंगे और जब मोदी जी ये सहन नहीं कर पाएंगे तो मोदी जी हो सकता है कि तबियत और नाजुक हो जाए अभी उनके चेहरे पे सब कुछ झलकने लगा है और ज्यादा झलकने लगे लेकिन इस बॉडी लैंग्वेज को छोड़ दीजिए विपक्षी कितना साथ तो मतलब इंडिया के गठबंधन के कितना साथ देंगे खासकर चंद्राबाबू नायडू को भी देखना है कि उनके पार्टी में एक बहुत बड़ा धड़ा बीजेपी का साथ लेने का विरोध कर रहा है उनको चंद्राबाबू जी ने समझा के रखा है कि कुछ दिन मुझे सरकार से पैसा लेने दो केंद्र से अपनी जरूरतें जब पूरी हो जाएंगी तो हम धीरे से निकल लेंगे दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड नीतीश कुमार कि तो वहां तो चुनाव है और चुनाव में उन्हें जाना है उनके पार्टी पर बहुत प्रेशर है परफॉर्मेंस का दूसरी ओर पासवान का है, उनके पास भी विधानसभा के चुनाव लड़ने का प्रेशर है तो अभी तक तो नीतीश कुमार झुक झुक के मोदी जी की बढ़ाइया करते थे लेकिन फिर फूका हुआ कारतूस कौन कितने साथ रखेगा या इस बुढ़े शेर के सारे कुनबा कब तक शिकार पर निकलेगा और यदि ये चीज भाव के जैसा कि नीतीश की आदत है पलटने की क्या लोकसभा चुनाव के पहले नीतीश या विधानसभा चुनाव के पहले नीतीश पलट जाएंगे और यदि पलटे तो क्या करेंगे क्या, क्या पासवान का समर्थन कर रहे हैं सरकार का 240 का दो सौ बयानबे पे ले गए क्या वो वेट एंड वॉच की पॉलिसी में है क्योंकि जिस हिसाब से प्रखंडता से सभी लोग बोल रहे हैं उस प्रखरता से एक बात तो समझ में आ गई कि वो जो डर और एक फियरफुल रिस्पेक्ट जिसको हम कहते डर युक्त आदर वो समाप्त हो गया है इसलिए सब खुल के बोल रहे हैं सरकार की आलोचना कर रहे हैं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश जैसे सूबे में जहां अमित शाह सेनापतियों के भरोसे खेल रहे थे केशव प्रसाद मौर्य जैसे वो पलटी मार गए उनको भी समझ में आ गया कि इन दो गुजरातियों से ज्यादा पावरफुल संघी है

कई चीजें हैं जिसका जवाब सरकार को देना है सरकार और गठबंधन में खासकर भाजपा और उनके गठबंधन पार्टियों में यदि ठीक से कोऑर्डिनेशन नहीं है संवादीनता बनी हुई है तो फिर सुब्रमण्यम स्वामी ने जो ट्वीट में कहा था कि आप अब चौहत्तर के हो गए हो जाएंगे पचहत्तरवा चालू हो जाएगा आपको मार्गदर्शन मंडल में जाना चाहिए और यदि आप नहीं चाहते तो भी आप जाएंगे वो ट्वीट में कहा गया है तो भी आप जाएंगे क्या सुब्रमण्यम स्वामी ये सोच रहे हैं कि बावन का कुनबा मोदी जी से अलग होगा या मोदी जी की जगह किसी और का नाम रखेगा ये तो समय बताएगा लेकिन लगता है जब एक से देखता हूँ कि जो काम संघ चाहता है हो वो शायद इंडिया के घर गली दल ही कर दे कम से कम मुझे एक से तो इतना ही दिख रहा है